हेलो मिस्टर नीरज भाई, आपका फ़ोन बहुत ही अधिक समय से बज रहा है। नीरज जी, अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज़ अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना। हेलो मिस्टर नीरज, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है? प्लीज़ बात को समझिए, फ़ोन उठाइए। नीरज सर, आपके चाहने वाले बहुत ही अधिक समय से कॉल कर रहे हैं आपको। प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए ना। आपकी बड़ी बहन का फ़ोन आया है मिस्टर नीरज जी, प्लीज़ फ़ोन उठाइए अपना।